ये देखिए हमारा एग्जॉस्ट खोल के वापस लगाया जा रहा है। इसको जो है थोड़ा ऊपर उठाने का कोशिश कर रहा है। ये नीचे था, थोड़ा अब ऊपर कर रहा है। ये देखिए, हाँ ये साइज ठीक है, ठीक है। हाँ तो काट को उसको बराबर करना पड़ेगा, थोड़ी ना होगा वैसे। ये देखिए ये हमारा एग्जॉस्ट एक्रापोविक एग्जॉस्ट ऊपर कर रहा है थोड़ा सा। नहीं अरे नीचे थोड़ा ज़्यादा था, उसको ऊपर कर ठेक जा रहा था नीचे। ऊपर कर दे यार, तो ठीक चल रहा पलक भी पलक खुल। एक तो दो तो हमको का है बोला पकड़ने के लिए। आँख बंद कर लेना यासीन, सो नहीं पाएगा रात में। उसको निकाल दे, निकाल निकाल निकाल। आप देख कितना तगड़ा लगा था। निकाल ऐसे, इसको बोलता है एग्जॉस्ट। ये एग्जॉस्ट का मालिक, ए मालिक, एग्जॉस्ट का मालिक। ज़्यादा हाँ उधर मत देख भी। बॉल तो ऑन है अभी, लाइट। जाएंगे उधर है। एक तो है सीधा, दो तो आँख बंद करके रख दे। बस सीधा बन है तो नहीं। हॉल दे हो गया ना। इधर चल कौन नट हाँ इतना ठीक है, इतना ठीक है। अरे तो आराम से। हम लोग तो खुद ही मिस्त्री है, खाली वेल्डिंग की दुकान नहीं था हम लोग के पास। उसके बाद तो खुद हम लोग कर लेते का। खाली वेल्डिंग के लिए हम लोग इधर आ गए। अब पहले इसको फिट करो, उसके बाद डायरेक्ट एग्जॉस्ट साउंड सुनाएंगे का। ये देखिए इधर एग्जॉस्ट लगा, मगर यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम हो गया कुछ। देखो ये जब ब्रेक यहाँ पे ठेक रहा है, देखो ये वाला, देखो यहाँ पे देखिए आवाज़ आता होगा। स्टार्ट कर। जोर से मार, जोर से मार एक बार। अब चलो मेन रोड में, वहाँ पे थोड़ा इसका साउंड चेक होगा। थोड़ा सा बिछा लो।
उसको पैर से अंदर कर हो जाएगा। हुआ देख, एक बार देख, दबा के देख। हो गया, हो गया। ब्रेक वाला प्रॉब्लम ठीक हो गया अब। टाइट करना है। हाँ बे, कहाँ जाता है उसके टाइट करना है। हाँ ये दोनों दोनों इसको इधर से पकड़ के रखो, दोस्तों टाइट कर दिए। अब तुम कहाँ पे लग जाएगा? हाँ क्या बोला? हाँ तो चेंज होगा तो और बढ़िया होगा। अब की बार लगता है थोड़ा आवाज़ चेंज होगा बढ़िया, तो ज़्यादा दूर वाला। तो कर दो भैया। अब चलो सीधा मेन रोड में। तो गाइस इसका जो है फाइनली एग्जॉस्ट लग के रेडी हो चुका है। तो अब इसका एग्जॉस्ट साउंड चेक करेंगे थोड़ा। इसका जो एग्जॉस्ट था ना, तो वो थोड़ा नीचे था उस टाइम। तो अभी इसको थोड़ा देर पहले उठाया गया है। रुकना बे। तो इसको अभी उठाया गया, तो इसका थोड़ा आवाज़ भी चेंज हो गया है। तो आवाज़ में जो है ना, पहले उतना पटाखा ऑटोमेटिक अपने से नहीं उठता था, पर इस टाइम पटाखा अपने से हो रहा है। मारना जोर से। रुक जा, रुक जा। चले मार पूरा, एकदम पूरा जोर से दे नहीं रख। ले ले ले। हाँ पटाखा मारना, पटाखा। तो गाइस आप लोग भी देख लिया होगा कितना तगड़ा आपकी बार जो है इसका साउंड क्वालिटी भी कुछ ज़्यादा हाई हो गया और एक नंबर साउंड दे रहा है। फटता भी नहीं ये वाला एग्जॉस्ट में एक्स्ट्रा पब्लिक का। पहले जो था कि बहुत फटता था, मगर अब की बार इतना फटता नहीं तो है। फाइनली गाइस तो अभी देखा कि मेरा एग्जॉस्ट जो लगा हुआ है सिलेंसर बाइक में, तो अभी आवाज़ कैसे था उसका कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आवाज़ कैसे है। पहले से बहुत ही बढ़िया हो गया। जिस टाइम हम लोग सोचे कि थोड़ा इसका क्वालिटी गिर जाएगा इसको चेंज करने के बाद, मगर नहीं, वैसे नहीं हुआ। अगर चाहते हैं तो आप लोग भी लगा सकते हैं। एक्रा पोविक है, इसका दिखा दो। एक्रा पोविक, ये देखिए नाम देखिए पहले इसका, एक्रा पोविक। एग्जॉस्ट बढ़िया है गाइस। तो हमने लगा रखे, अभी देखा कि कैसे आवाज़ किया इसने, कोई दिक्कत नहीं है। पटाखा भी जो है इसमें एक नंबर पटाखा मारता है। आप लोग भी इसका पटाखा का आवाज़ देख लिए। चेक कर सकते हैं। एक बार और दिखा देते हैं लास्ट बार। तो अभी जाएंगे, बस चला के उधर से आएंगे, उसके बाद देखते हैं साउंड कितना दूर से आता है। ये पर कैमरा ऑन है। तो फाइनली उधर से आते हैं, एक बार दिखाते हैं आपको इसका जो है साउंड एक बार दिखाते हैं आपको। एग्जॉस्ट का साउंड अभी चेक होगा कैसे आवाज़ कर रहा है मेन रोड में। तो अभी तो सिर्फ जा रहा है इसका चेक। देख सकते हो गाइस की आवाज़ अभी गाड़ी कैसे पूरा रेंगते हुए गया था, सिर्फ यहाँ से लेके वहाँ तक पूरा दिख नहीं रहा था गाइस की। ये है रंबिल स्कूल चलना मोड़ का। रोड में जो है पूरा फाड़ते हुए जा रहे हो। हर कोई मतलब अपने को ही देख रहा है, मुड़ मुड़ के गाड़ी रोक रोक के देख रहा है। ऐसा नहीं कि चलते में गाड़ी रोक के देख रहा है।
तो चलो गाइस अभी हम लोग चलते हैं। आज का जैसे कि जो हम लोग वीडियो है आए बस थे अभी इतना ही था चल्ला आपको मोड़ दिखाने के लिए। स्कूल, ये वाला देख लीजिए रास्ता। तो चल्ला मोड़ का है गाइस ये वाला रास्ता। अभी देख सकते हो पूरा तो अभी चला के आया, पूरा आँख से आंसू निकल रहा है, देख सकते हो। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही था। हम एग्जॉस्ट के लिए आज आए थे वीडियो चेक बनाने। करने के लिए। तो बहुत ही बढ़िया रहा आज का। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही।